जहां से गाड़ी आई रिबॉन, ये गाड़ी झटका लगाती थी और झटका लगा के गाड़ी के अंदर बैठा बंदा परेशान हो जाता था जब गाड़ी को रिवर्स पे लगाते थे या डी पे लगाते थे। इस गाड़ी के अंदर मिसिंग थी, ये गाड़ी की पिक कमजोर थी और गाड़ी की माइलेज खराब थी। हमने इस गाड़ी की जनरल ट्यूनिंग की। जनरल ट्यूनिंग करने के बाद जब आपने गाड़ी कस्टमर टेस्ट ड्राइव की तो उनकी भी आपको नेक्स्ट वीडियो में हम दिखाएंगे वीडियो के उनका रिएक्शन क्या है गाड़ी की मुकम्मल ट्यूनिंग होने के बाद। और जो मेन प्रॉब्लम निकली गाड़ी के अंदर जर्किंग आ रही थी, वो इश्यू क्या थे। सबसे पहले तो आपको बताना चाहते हैं, जब आपकी गाड़ी ऑटो है, ऑटो गाड़ी को कम से कम 20 से 25 मिनट सुबह स्टार्ट रखें और उसके बाद गियर लगाएं। फिर इससे पहले आपने गियर नहीं लगाना। क्या क्या चीजों का मसला निकला। नंबर एक, ये गाड़ी का गियर का माउंटिंग जो है ये टूटा हुआ है। ये रिबॉन के अंदर अक्सर टूटता है, अगर आप वक्त पर ख्याल नहीं करेंगे तो ये बिल्कुल डैमेज हो जाएगा। ये एक माउंटिंग चेंज हुआ। नंबर दो पे ये वाटर पाइप लीकेज थे दो, एक ये और एक ये दोनों चेंज हुए। नंबर तीन पे ये नीचे इसकी एक जिसे आप कहते हैं माउंटिंग ही कहते हैं, जो कि नीचे सस्पेंशन के साथ लगी होती है, आप चेक कर सकते हैं, ये भी टूटी हुई है और यहां से भी टूटी हुई है। इसी तरह एक ये ऊपर ड्राइवर के साथ जो टाइमिंग माउंटिंग होता है, ये उसके साथ बोर्ड लगी होती है और ये भी टूटी हुई है। तो इसके बाद ये कॉइल है, ये 15 साल से भाई के पास रिबॉन है और पास आए जी एक और चीज दिखाते हैं। इसकी कॉइलें गाड़ी की बिल्कुल एक्सपायर हैं, ये फटी हुई हैं कॉइलें। तो अभी हमने इसको जेन्युइन ओरिजिनल कॉइलें डाल दी हैं और इसके अलावा जेन्युइन ओरिजिनल प्लग लगा दिए हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं भाई का रिव्यू भी आपको दिखाऊंगा। अल शरीक ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार एसी। अल्लाह हाफिज।